अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर रिज़वाना और मैं होम्योपैथिक प्रैक्टिस करती हूँ। आज हम जिस दवा के बारे में बात करेंगे उसका नाम है एमराग्रेसिया। एमराग्रेसिया होम्योपैथिक की बहुत अच्छी दवाई है। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। आज मैं जिन थोड़े से बेनिफिट्स आपके साथ शेयर करूँगी। एमराग्रेसिया के जो मरीज़ होते हैं बहुत ज़्यादा असाबी होते हैं, मतलब नर्वसनेस बहुत होती है उनमें, बहुत जल्दी घबरा जाएंगे, गुस्से में आ जाएंगे और उनके अंदर असाबी कमज़ोरी पाई जाती है, बच्चों में भी, लड़कियों में भी और बूढ़े लोगों में भी, कि वो छोटी छोटी सी बात है बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं। अच्छा, इसका दूसरा सिम्टम ये कि ये जो है इनको ज़रा सी भी सर्दी नज़ला ज़ुकाम हुआ तो इनको हवा लगी और नज़ला हो जाता है, मतलब एक जल्दी से नज़ला ज़ुकाम हो जाता है इनको। अच्छा, ये गमगीन होते हैं। गमगीन ऐसे होंगे कि अगर कोई इनके साथ कोई मसला हो गया, छोटा भी हुआ बड़ा भी हुआ, तो ये बहुत दिनों तक गमगीन रहते हैं। कई कई दिनों तक बैठ के रोते रहेंगे मसले के लिए, कोई भी मसला है, कोई काम है, अल्लाह ना करे, तो उसके लिए बहुत बहुत दिनों तक रोते रहते हैं। अच्छा, इसका एक और सिम्टम ये है कि इस मरीज़ को अगर कोई बिज़नेस करता है या उसकी कोई जॉब है तो वो उसके लिए इतना उसको परेशान, इतनी ज़्यादा टेंशन लेता है उसकी, कि और ख़ास के बिज़नेस के लिए, कि वो जो है ना रात रात भर जागता रहेगा अपने बिज़नेस का सोच करके कि कैसे करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ, क्या ना करूँ। इसको लेकर के वो बहुत ज़्यादा परेशान रहता है। तो उसकी अगर कुछ खुराकें दे दी जाएँ तो मरीज़ काफ़ी स्टेबल हो जाता है। उसकी सोचों की जो एक ट्रेन चल रही होती है वो काफ़ी हद तक मुतमईन हो जाता है इस दवा को देने के बाद। अच्छा, एक इसका बड़ा अहम सिम्पटम ये है कि ज़ुबान के नीचे अक्सर लोगों के ग्लैंड्स हो जाते हैं। ज़ुबान उठाएं तो उसके नीचे ग्लैंड हो जाते हैं, अक्सर लोगों में होते हैं। तो अगर इस दवा को दिया जाए तो वो प्रॉब्लम भी इनका सही हो जाता है। अच्छा, एक और यूनिक सिम्टम इस दवा का ये है कि अक्सर लोगों के साथ ये प्रॉब्लम होती है। अक्सर लोग हमसे भी आके कहते हैं कि हम वॉशरूम गए और हम स्टूल पास करना चाहते हैं, लेकिन अगर बाथरूम के बाहर बहुत सारे लोग हों या कोई वेट कर रहा है बाथरूम आने का कि भैया आपके बाद आना है, तो उनको स्टूल पास नहीं होगा। वो जब भी स्टूल पास कर पाएंगे कंफर्टेबिलिटी, जबकि वो वहाँ पर अकेले होंगे, कोई और नहीं होगा आस पास बाथरूम में। या जैसे कि अगर कोई ऐसा पेशेंट है जो जिसके लिए नर्स रखी गई है, नर्स मौजूद है अगर कमरे में उसकी देखभाल के लिए, और उसको कहा गया है कि भाई वो स्टूल पास करने के लिए सारी उसको दे दी गई सब तरह, लेकिन वो स्टूल उसका पास नहीं होगा, क्योंकि अगर नर्स मौजूद है या कोई वहाँ मौजूद है कमरे में तो वो स्टूल पास नहीं कर पाता, वो अकेले में ही कर पाता है। ये इसका बड़ा यूनिक सिम्टम है। अच्छा, एक दूसरी चीज़ ये है कि बच्चियों में, लड़कियों में अक्सर पीरियड्स आते हैं, तो 2 पीरियड्स के बीच में जो होता है ड्यूरेशन, उसमें भी अक्सर लोगों को स्पॉटिंग हो जाती है। अब अक्सर बीच में या महीने में 2 दफ़ा जो है वो ब्लीडिंग हो गई, तो उसके लिए भी ये दवा बहुत अच्छी है। अच्छा, एक और सिम्टम ये है कि इसका जो लेडीज़ में डिस्चार्ज होता है लिकोरिया, वो गाढ़ा होगा, सफ़ेद होगा और म्यूकस की तरह होगा और ब्लूइश होगा, यानी कि बाज़ वक़्त ब्लूइश भी होगा उसका कलर। तो इस तरह का इसका लिकोरिया होता है। अच्छा, इसमें जो इस मरीज़ को जो खांसी होती है वो अक्सर ज़्यादा तेज़ बोलने से या बहुत तेज़ आवाज़ में पढ़ने से बहुत शदीद खांसी हो जाती है। तो इसलिए जो स्पीकर्स होते हैं, जो पब्लिक स्पीकर होते हैं जिन्हें बोलना पड़ता है ज़ोर ज़ोर से, तो अगर उनको खांसी होती रहती है, अक्सर होती रहती है, तो उसमें भी ये दवाई बहुत अच्छा काम करती है। इसको काली खांसी में भी यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। ये थी हमारी दवाई एमराग्रेसिया। अगर आप इसके बारे में हमसे कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, और इसको इस्तेमाल करने के लिए भी अगर आप चाहें तो हमसे पूछ सकते हैं। तो अब अपना बहुत ख़याल रखिए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।